सर्दी, खांसी, गले की खिसखिस आदि से छुटकारा पाने के लिए ये ड्रिंक बनाकर पिएं। सर्वप्रथम आप पुदीना लीजिए, तुलसी पत्ते लीजिए, उसको अच्छी तरह धोइए पानी से, और पानी से धोने के बाद उसको एक बर्तन में डालकर पानी डाल करके उसको उसके उसके अंदर आप इलायची पाउडर डालिए। ये हम इलायची पाउडर डाल रहे हैं। उसके बाद अदरक डालिए, अदरक टुकड़े करके डालें। फिर किशमिश के कुछ दाने डालिए। किशमिश डालने के बाद आपको डालना है 2-4 लवंग, ज़्यादा मत डालिएगा, और उकलने दीजिए। खूब इसको उकालिए। खोलता हुआ इस जल को आप एक गिलास में आप छान लीजिए। इस तरह आप गिलास में छानेंगे तो ऊपर ऊपर सब वो पत्ते वगैरह रह जाएंगे। उसके बाद एक नींबू काटिए और 5-7 बूंद नींबू वहाँ टपकाइए। उसके बाद शहद, प्योर शहद ले कर के आइए और इसके 2 चम्मच इस गर्म पानी में डालिए। अच्छी तरह इसको चम्मच के द्वारा आप घोलिए। इस तरह ये तैयार हुआ खांसी के लिए, गले के लिए रामबाण पेय। आप पीजिए, आनंद उठाइए, लुत्फ़ उठाइए। प्रणाम।